इस दुनिया में एक जगह है जिसका नाम है अंटार्कटिका, और वहां पर एक झरना बहता है जिसका पानी खून से बेहद लाल है, और उसका नाम है ब्लड फॉल्स। यहाँ न जंगल है और न शहर, सिर्फ बर्फ है और उसमें से लाल बहता हुआ पानी। इस झरने को आप पहली बार देखेंगे तो लगेगा जैसे ग्लेशियर जख्मी हो गया हो। और सच ये है, इस पानी में खून नहीं, इसमें है आयरन रिच वाटर, जो हजारों पहले बर्फ के नीचे बंद था। जब ये पानी हवा से मिलता है, आयरन ऑक्साइड बनाता है और ये पानी बिल्कुल ब्लड की तरह लाल हो जाता है। ये झरना बोलता नहीं पर बताता है धरती के नीचे के राज अभी भी जिंदा हैं। और ये सिर्फ खून नहीं, ये धरती का हार्ट बीट है।